दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Vivo V15 Pro में या फिर Vivo V15 में आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज कैसे कर सकते हैं। तो मोबाइल में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज करने के लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। नोटिफिकेशन रिंगटोन आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे जो पसंद आ रहा है आप वो लगा सकते हैं। और यहाँ पे अगर अपनी पसंद का लगाना है तो कस्टम रिंगटोन पे जाके यहाँ से आप कोई सा भी ऐसे करके सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, इस टाइप से। और यहाँ पे नॉर्मली बैक कर देंगे तो ये सिलेक्टेड हो चुका है। लेकिन मेरे को कस्टम नहीं करना है, मुझे करना है यहाँ पे इसमें से सेलेक्ट। तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया है और इसके बाद मैं बैक कर दूँगी। तो इस टाइप से आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रिंगटोन की सेटिंग कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।